ने सारा साल गोल्डन की टेक केयर की है और वो बहुत मतलब कि एक्सपेंसिव गोल्डन को देते हैं। तो कहता है ये इसमें मुझे फ़र्क बताएंगे ऐसा क्यों है। तो इसमें फ़र्क तो खैर सबको पता, विटामिन वगैरह वो भरपूर दे रहे होते हैं और उनका बर्ड जो है ना बड़ा हेल्दी एक्टिव होता है और वो जाके सर्वाइव भी करता है। अच्छा, एक इसमें अब ये ऐसा भी नहीं है कि ब्रोकर से लिया हुआ बर्ड सर्वाइव नहीं करेगा और आगे बेचेगा। ज़ाहिर ये बात है, सस्ते दामों में ब्रोकर ने लिया हुआ और सस्ते दामों में बेचेगा तो वो बर्ड आगे जाके कहीं अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगा, वो अच्छी ब्रीड नहीं कर पाएगा। और इसी तरह अच्छे शर्ट से लिया हुआ बर्ड जो है वो अगर आप फीमेल किसी और से ली है, मेल किसी और से लिया है, सस्ते के चक्कर में, वो जिसकी एक फीमेल है वो सस्ते के चक्कर में दे देता है, यार चलो उठा के दे देता। उन्होंने फीमेल कहीं और से ले ली, मेल कहीं और से ले लिया, अब उनकी बॉन्डिंग नहीं हो रही, फीमेल मारी जा रही है, अब वो बॉन्डिंग के तरीके पूछ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त निज़ामुद्दीन, आज आपकी खिदमत में एक नई वीडियो और नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक मेरा ये है कि कुछ लोगों का सवाल है कि हम गोल्डियन जब बाज़ार से परचेज़ करते हैं, परचेजिंग के मतलब है आज के वीडियो का टॉपिक। तो जब परचेज़ करने जाते हैं तो कुछ लोगों को गोल्डियन सस्ती मिलती है और वो ब्रोकर हज़रात होते हैं वो बहुत सस्ती गोल्डियन दे देते हैं, और कुछ जो ब्रीडर्स आते हैं जिन्होंने सारा साल गोल्डन की टेक केयर की है और वो बहुत मतलब कि एक्सपेंसिव गोल्डन को देते हैं। तो कहता है ये इसमें मुझे फ़र्क बताएंगे ऐसा क्यों है। तो इसमें फ़र्क तो खैर सबको पता होना चाहिए, लेकिन मैं इस पर एक वीडियो बनाता हूँ और उस पर थोड़ा सा तफसील इस पर बयान करता हूँ। तो उसमें वजह ये होती है कि देखें, एक शेड है और साफ़ सुथरा अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी अगर रिप्यूट देखें तो मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मैं मेरे जैसे जिनका मेरे जैसा शेड है उनकी एक रिप्यूट होती है, उनकी मार्केट होती है। उन्होंने साल से गोल्डन में काम कर रहे होते हैं, उन्होंने मेडिसन ख़र्चा दवाइयों का और सारा विटामिन वगैरह वो भरपूर दे रहे होते हैं और उनका बर्ड जो है ना बड़ा हेल्दी एक्टिव होता है और वो जाके सर्वाइव भी करता है। अच्छा, एक इसमें अब ये ऐसा भी नहीं है कि ब्रोकर से लिया हुआ बर्ड सर्वाइव नहीं करेगा, वो भी सर्वाइव कर जाएगा, लेकिन ब्रीड में कैसे प्रॉब्लम आएगी ये मैं आपको बता देता हूँ। मैं एक शेड में गया, मेरे एक दोस्त है, मैं नाम किसी का नहीं लूँगा, उन्होंने मुझे इनवाइट किया। उन्होंने कहा निज़ाम भाई आप मेरे शेड में है, मुझे प्रॉब्लम आ रही है, मेरे पास अगर 200 बच्चा आता है ना तो कम से कम 100 से ज़्यादा मर जाता है और बाकी बचा 100। मैंने कहा यार ये कैसे हो सकता है, मुमकिन नहीं है ये, क्योंकि मैं भी अल्लाह का शुक्र ब्रीड ले रहा हूँ, मेरे पास डेथ रेशियो जो है ना 1% ही होती है, बल्कि उससे भी कम होती है। कभी कभार कोई बर्ड मर जाए, कभी उजाली से फंस के उसकी टांग टूट गई तो वो अलग बात है, लेकिन बीमारी की वजह से नहीं मरता, क्योंकि बेसिकली हमें ट्रीटमेंट करना आता है, हमें पता है यार बर्ड को किस तरह रखना है। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है मैं आपके शेड में आता हूँ, कोई मिस्टेक होगी। मैं शेड में गया, मैंने कदम रखा, साथ ही मुझे पता लग गया कि इनकी मिस्टेक है क्या। अब शेड में जाते साथ ही मुझे सफोकेशन का सामना हुआ, गंदगी बेतहाशा, और ब्रीड भी लगाई हुई है, उन्होंने सारे लकड़ी के केज लगाए हुए हैं। तो मैंने कहा यार आप का बर्ड जो है ना वो अगर 100 से ज़्यादा मरता है तो मुझे तो ऐसे शेड देख के मुझे ऐसा लगता है ये ज़्यादा मरना चाहिए। तो कहता है क्यों, क्या वजह हुई। फिर मैंने उसको वजह बताई कि यार जब तक आप क्रॉस वेंटिलेशन नहीं रखेंगे, आप नीट एंड क्लीन नहीं रखेंगे शेड को, आप उसमें लकड़ी के केज में ब्रीड ले रहे हैं, लोहे के केज में आए। मैं कई दफ़ा इसमें वीडियो भी बना चुका हूँ कि लोहे के केज में ब्रीड लें, लकड़ी के केज में जरासीम ट्रैवल घुस जाता है तो जाता ही नहीं है, बर्ड के अंदर जरासीम रहेगा, बर्ड कहीं भी जाएगा वो दूसरे बर्ड को भी बीमार कर देगा। तो वो मतलब कि अब मैंने कहा आप बर्ड कितने में सेल कर रहे हैं। कहता यार मैं तो ब्रोकर को उठा देता हूँ, बड़े कम रेट उन्होंने बताया। मैंने कहा यार ये आपका बनता है बर्ड सेल करना, क्योंकि वो बर्ड भी जो ब्रोकर ने लिया होगा और बर्ड ब्रोकर अगर आगे बेचेगा, ज़ाहिर ये बात है सस्ते दामों ब्रोकर ने लिया होगा और सस्ते दामों में बेचेगा तो वो बर्ड आगे जाके कहीं अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगा, वो अच्छी ब्रीड नहीं कर पाएगा। और इसी तरह अच्छे शर्ट से लिया हुआ बर्ड जो है वो अगर आपने गोल्डन का शौक़ करना है, अगर आपने गोल्डन का अच्छा शौक़ करना है तो अच्छे बर्ड लें, सिलेक्टिव बर्ड लें, हेल्दी बर्ड लें और अच्छे शर्ट से, नामवर शर्ट से बर्ड लें जिनका पता हो कि आगे। बेसिकली जब मैंने गोल्डन का काम स्टार्ट किया था तो मैंने कहीं बाज़ार जाके बर्ड नहीं लिया था, मैंने बाज़ार से, मेरा एक दोस्त था हारून बर्ड, मैंने उसको कहा था कि यार आप बहुत इस फील्ड में है, तो उसके कोई बहनोई जो थे वो अस्करी 10 में वो ब्रीड लेते थे और उनका मैंने शर्ट जाके देखा, बड़ा खूबसूरत शर्ट था, बड़ा साफ़ सुथरा शर्ट था। उस वक्त मुझे भी महंगा मिला तो मैं ये अगर सोचूं यार मैं महंगा बर्ड क्यों लगाऊं, लेकिन वो महंगा बर्ड लिया हुआ मेरे आज ज़िंदगी में काम आ गया, क्योंकि वो 2 बर्ड मैंने लिया और उनसे मैंने माशाल्लाह इतनी ब्रीड ली कि उसी से सारा जागा लगाया। फिर मैंने ये सारा जितना भी सेटअप बनाया ये उन्हीं से सारे बर्ड आगे बना के और इतना बड़ा सेटअप मैंने खोल लिया। तो कहने का मतलब ये है कि बर्ड लेते वक्त, बर्ड परचेजिंग के वक्त आप इस मामले में अगर पढ़ेंगे कि यार ब्रोकर से मुझे सस्ता मिलता है और एक ब्रीडर को आप फ़ोन कर रहे हैं, ब्रीडर आपको महंगा रेट दे रहा है, तो आप कहेंगे नहीं यार ये महंगा देता है, इसे नहीं लेना, मैंने ब्रोकर से लेना है, या आप टोरंटो मार्केट जाके बर्ड ले लेते हैं। अच्छा, मसला क्या होता है कि बर्ड आप ले तो आते हैं लेकिन आपको नहीं पता कि बर्ड वो कहाँ से आया, कहाँ वो फीमेल कहाँ की है, मेल कहाँ का है। एक साहब ने मुझे मैसेज किया कि उनका ये गोल्डन का मामला नहीं था, उनका स्टार का मामला था।
तो वो 2 स्टार, 1 स्टार का पेयर था, तो फीमेल जो है ना वो मेल को मारी जा रही थी। और एज मैंने कहा यार इसकी क्लोज ज़रा वीडियो बना के भेजें, तो मुझे पता लगा कि यार फीमेल बहुत बड़ी है और मेल जो है ना वो अभी छोटा है, तो वो इसलिए मारा। अब वो मैंने उनसे पूछा, मैं कहा आपने कहाँ से बर्ड लिया? कहते यार फीमेल किसी और से ली है, मेल किसी और से लिया है, सस्ते के चक्कर में। वो जिसकी एक फ़ीमेल है वो सस्ते के चक्कर में दे देता, यार चलो उठा के दे देता। उन्होंने फीमेल कहीं और से ले ली, मेल कहीं और से ले लिया। अब उनकी बॉन्डिंग नहीं हो रही, फीमेल मारी जा रही है। अब वो बॉन्डिंग के तरीके पूछ रहे हैं। आप मेरे शेड में आए, जिसने बर्ड लेना है मैं आपको बताऊँ, एक मेरे सेपरेट केज रखा हुआ है, मैं केज यहाँ पे रखता हूँ, मैं फीमेल निकालता हूँ और एक मेल निकालता हूँ, रखता हूँ। 10 मिनट के अंदर, 5 मिनट के अंदर उनकी बॉन्डिंग हो जाती है, मेल डांस करना शुरू कर देता है। ये टेक्निक है, मतलब कि आपको बर्ड परचेज़ करने की। बर्ड परचेज़ आपने अच्छा बर्ड लेंगे तो ब्रीड भी अच्छी ले लेंगे और आप उसमें सर्वाइव भी कर जाएंगे। अगर आप बर्ड ही आपका सही नहीं आया और बर्ड भी आप शुरू में ही खपते रहेंगे कि यार अब मैं इसे ब्रीड कैसे लूँ, ये तो मैंने मेल कहीं और से ले लिया, फीमेल कहीं और से ले ली, या आपने सस्ता कोई बर्ड उठा लिया और वो इस काबिल ही नहीं है कि वो ब्रीड कर सके, उसके अंदर जो है इतनी इम्यूनिटी नहीं है कि वो आपको ब्रीड अच्छी दे सके, तो वो फिर आप उसमें खपते रहेंगे। बजाय इसके खपने के आप बर्ड अच्छा ले लें और एक अच्छी प्राइस इस्तेमाल शुरू में लगा लें, लेकिन उसका आपको लॉन्ग टर्म फ़ायदा होगा। तो मेरा मशवरा तो यही है। बाकी लेना या देना वो आपकी मर्ज़ी है, आप जिस तरह मर्ज़ी परचेज़ करें, जिस तरह मर्ज़ी लें, लेकिन ये कि अच्छा मशवरा अमानत होती है। तो मैं एक एज़ ए ब्रदर आपको अच्छा मशवरा दे रहा हूँ कि आप चाहे जिससे भी लें बर्ड, जिससे भी लें। मुझे अपने अल्लाह का शुक्र है, मेरा अल्हम्दुलिल्लाह बर्ड बिकता है और मेरी अपनी प्राइस पे बिकता है अल्हम्दुलिल्लाह। आप जिससे भी बर्ड लें, लेकिन आप बर्ड को एक दफ़ा अच्छे ब्रीडर से लें, और ताकि आपको पता होना चाहिए कि यार ये बर्ड मेरा आगे ब्रीड करेगा और इसमें मैं कामयाबी इसमें हो जाएगी। तो आज की वीडियो का टॉपिक मेरा यही था। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक से आपकी खिदमत में आ जाऊँगा। जाते जाते अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए। और एक और चीज़, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरा फेसबुक, इंस्टाग्राम और टिकटॉक का लिंक मैंने यहाँ पे दे रखा है नीचे, वो आप उसको लिंक में जाएंगे, जब आप लिंक को क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली मेरे फेसबुक, टिकटॉक और इंस्टाग्राम में पहुँच जाएंगे। उसको भी आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों से शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक से आपकी खिदमत में आ जाऊँगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।